हेलो। तारेंद्र होटल बोल रहा हूँ। मैं लोहागढ़ से बोल रहा था, छत्तीसगढ़। हम आपकी आवाज से बताते हैं, बताइए सही है कि गलत। तारेंद्र, आपकी आवाज बताती है कि पिछले 8-9 महीने से जी। आप बहुत ज्यादा अव्यवस्थित दिनचर्या का अनुभव कर रहे हैं। दिनचर्या अव्यवस्थित है, टाइम बे टाइम खाना, टाइम बे टाइम सोना, किसी काम का समय फिक्स नहीं है। सही है कि गलत? सही है। आपकी आवाज बता रही है कि पिछले 1-1.5 साल से जी। स्टेबिलिटी को लेकर, स्थिरता को लेकर, जीवन में कुछ अच्छा हो जाए इस बात को लेकर आप बेहद चिंतित हैं, परंतु हो कुछ नहीं रहा है। सही है कि गलत? सही है। पिछले 9 महीने से लगभग ऐसी स्थिति बनी है कि रात में आप सोते हैं और अचानक नींद टूटती है, नींद खुल जाती, फिर आपको दोबारा नींद नहीं लगती। सही है कि गलत? सही है। आपकी आवाज बता रही है कि पिछले कुछ महीनों के अंदर आपके घर के सामने, आसपास, बाएं हाथ तरफ कोई मकान का निर्माण किया गया, या तो मकान डिसमेंटल करके बनाया गया या नीचे से खड़ा किया गया, कोई मकान बनाया गया। सही है कि गलत? हाँ, घर के सामने में थोड़ा सा डाइपर में बना है। सही है। सही है। आपकी आवाज से हमने 4 बातें बताई, चारों बातें सही हैं, आप मानते हैं? जी जी। आपकी आवाज से जो हमने बातें बताई सही है, हम आपकी ऊर्जा से कनेक्ट हो चुके। आप सवाल करिए, क्या जानना चाहते हैं?